Hello dear students, today in this video of SNET 10th, the topic is practice set 3.4 and these examples are based on application of AP. Now in sabhi examples mein hume ye dono formulae apply karne hai, kisi mein ye, in dono mein se koi ek formulae apply karna hai, kisi mein dono formulae apply karne hai. Ye formulae aap dono jante hi hain, this is sum of first n terms. In dono formulas mein aap dekhiye ki there are four variables here. In this formula, the four variables are sum of n terms, and this is the first variable, second variable is n, third variable is a, and fourth variable is d. In four variables में से, in चार variables में से अगर कोई भी तीन variables हमें मालूम है तो we can find the fourth variable. तो याद रखिए s n, then a and d. These four variables इनमें से कोई तीन मालूम होने चाहिए. In this formula also there are also four terms, tn, nth term, a, n and d. Again, out of these four variables we know any three variables, we can find the fourth variable. Ye aapko dhyan rakhna hai. Now we'll start question number 1. Now what is question number 1? On 1st January 2016 Sarika decides to save rupees 10, rupees 11 on the second day, 12 on the third day. If she decides to save like this, then on 31st December 2016, what would be her total saving? Now remember one thing. In all these examples, first we have to show that the given sequence is an AP. पहले हमें यही दिखाना है कि वो sequence AP है और उसके बाद में ही हम जो formula है related formula SN और TN वो वाला formula हम apply करेंगे. तो आइए first example की ओर देखते हैं. तो फर्स्ट एग्जांपल में बोला है कि वो फर्स्ट डे पे, फर्स्ट जनवरी पे सारिका सेव्स रुपीज 10 ऑन फर्स्ट जनवरी, रुपीज 11 ऑन सेकंड जनवरी एंड सो ऑन. देयरफॉर 10 11 12 डैश डैश इज द सीक्वेंस. नाउ डी कॉमन डिफरेंस, देखते हैं कि डी कांस्टेंट है या नहीं. होगी ही कांस्टेंट तभी तो हम फॉर्मूला अप्लाई कर पाएंगे. होगी लेकिन हमें बट वो लिखना है. डी 11 माइनस 10 दैट इज 1, then 12 minus 1 is again 1. So 11 minus 10 equals to 12 minus 1 equals to 1 is constant, and therefore this sequence is an AP. Ab yahan pe first term a equals to first term is 10 and this common difference d is 1. To ye ho gaye do variables, a mil gaya, d mil gaya. Hame at least three variables chahiye. To dusri baat yahan pe boli hai ki she is saving from 1st January to 31st December, what is the total savings made by her? Total savings or total investment. So 2016 jo hai, it was a leap year. Aur leap year mein kitne days hain? 366. So number of days jo hai, 1st January se leke 31st December tak, number of days, how many days will be there? 366, that will be N, right? तो इसलिए हमने आगे लिखा है द ईयर 2016 वाज अ लीप ईयर एंड देयरफॉर नंबर ऑफ डेज इक्वल्स टू एन इक्वल्स टू 366. अभी हमें थ्री वेरिएबल्स मिल गए, ए डी एंड एन. वी हैव टू फाइंड टोटल सेविंग्स इन 366 डेज. टोटल सेविंग फर्स्ट जनवरी टू 31 दिसंबर, 10 प्लस 11 प्लस 12 प्लस डैश डैश मींस 13 14 15 अप टू 31 दिसंबर. Total sum of all these numbers. So we have to find sum of 366 terms. See, we have to find S366. So we'll write the formula SN equals to N upon 2 in the bracket 2A plus N minus 1 into D. This is the formula. And I have substituted the values here. S366 equals to 366 upon 2. 2 into A. A is 10 plus N is 366 and minus 1 and D is 1. Here I have substituted the values. We'll write substituting the values. So now you have to solve this and we will get the answer that total amount will be Sarika saving in the complete whole year, right? Now let's move to question number 2. Question number 2 is, a man borrows rupees 8000 and agrees to repay with a total interest of 1360
इन 12 मंथली इंस्टॉलमेंट। उसने 8000 रुपीज़ बोरो किए और वो इंटरेस्ट कितना लगने वाला है उसको 1360, और टोटल अमाउंट जो है टोटल अमाउंट कितनी होगी 9360। वो टोटल अमाउंट वो 12 मंथली इंस्टॉलमेंट में देने वाला है। याद रखिए ये इक्वल इंस्टॉलमेंट नहीं है, ये 12 मंथली इंस्टॉलमेंट है, वहाँ पे जो इंस्टॉलमेंट है वो धीरे धीरे कम हो रही है। ईच इंस्टॉलमेंट बींग लेस देन द प्रीसीडिंग वन, पहली वाली इंस्टॉलमेंट से जो अगली वाली इंस्टॉलमेंट होगी, नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट होगी, वो 40 रुपीज़ कम होगी। फाइंड द अमाउंट ऑफ फर्स्ट एंड लास्ट इंस्टॉलमेंट। नाउ इन दिस एग्जांपल ईच इंस्टॉलमेंट इज लेस देन द प्रीवियस इंस्टॉलमेंट बाय रुपीज़ 40। तो द डिफरेंस बिटवीन एनी टू कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स इज ऑफ 40 एंड दैट इज कॉन्स्टेंट, देयरफॉर दिस एग्जांपल इज ऑफ एन एपी। वही मैंने लिखा है, ईच इंस्टॉलमेंट इज रुपीज 40 लेस देन द प्रीवियस इंस्टॉलमेंट एंड देयरफॉर डी इक्वल्स टू नेगेटिव 40। अगर इंस्टॉलमेंट बढ़ती होती थी, ईच इंस्टॉलमेंट इफ ईच इंस्टॉलमेंट वॉज मोर देन रुपीज 40 देन प्रीवियस इंस्टॉलमेंट देन डी वुड हैव बीन पॉजिटिव 40। अगर वो अमाउंट बढ़ती जाती थी तो पॉजिटिव 40 आता था, यहाँ भी अमाउंट कम हो रही है तो इसलिए डी इज नेगेटिव 40, देयरफॉर दिस इज एन एपी। अब यहाँ पे आगे क्या हुआ है कि he has borrowed rupees 8000 and the interest is 1360. So what is the total amount to be paid repaid? It is 9360. Now see, the amount borrowed is 8000, interest is 1360. Therefore the total amount 9360 is sum of n terms, sum of all these 12 installments. Sum of n terms is 9360. Amount is to be repaid in 12 monthly installment. Therefore, n equals to 12. तो हमें यहाँ पे कौन से वेरिएबल्स मालूम हो गए? We know here d मालूम है, और हमें मालूम है SN 9360. Then we know n is 12. Three वेरिएबल्स मालूम हो गए, तो we can apply any of the formula SN or TN. Find क्या करना है हमें फाइंड करना है फर्स्ट इंस्टॉलमेंट एंड लास्ट इंस्टॉलमेंट। तो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट विल बी ए फाइंड करना है एंड लास्ट इंस्टॉलमेंट दैट इज 12 इंस्टॉलमेंट्स है, तो T12। दीज टू थिंग्स वी हैव टू फाइंड, फर्स्ट वी विल फाइंड ए। तो ए हमें किस फॉर्मूले से मिलेगा? फाइंड ए फ्रॉम SN फॉर्मूला, एंड फॉर दिस T12 विल अप्लाई द फॉर्मूला TN। तो मैंने ये लिख के रखा है कि ये एग्जांपल आगे कैसे सॉल्व करना है। फर्स्ट वी विल राइट दिस फॉर्मूला ऑफ SN, देन वी विल सब्स्टिट्यूट द वैल्यूज। आई हैव सब्स्टिट्यूटेड द वैल्यूज हियर, 9360 इक्वल्स टू 12 अपॉन 2 इन द ब्रैकेट 2a प्लस 12 माइनस 1। अब हमें d से मल्टीप्लाई करना है, तो ओनली नेगेटिव 40 अगर हम लिखते हैं तो माइनस 40 हो जाएगा, तो वो रॉन्ग हो जाएगा। इसलिए अगर हम d से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो वी विल राइट इट इन द ब्रैकेट, और यू कैन ऑल्सो राइट लाइक मल्टीप्लाइड बाई नेगेटिव 40। तो इन दोनों में से किसी भी एक प्रकार लिख सकते हो, इन द ब्रेकेट नेगेटिव 40 और मल्टीप्लाइड बाई नेगेटिव 40, राइट? देन इस प्रकार आप अगर इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करते हो, यू विल गेट ए इक्वल्स 1000, देयरफॉर द फर्स्ट इंस्टॉलमेंट इज रुपीज 1000। देन अब ये ए वैल्यू जो है, अब हमें आगे क्या फाइंड करना है? लास्ट इंस्टॉलमेंट। लास्ट इंस्टॉलमेंट मीन्स T12, और T12 फाइंड करने के लिए वी विल अप्लाई द फॉर्मूला ऑफ TN। अब हमें A भी मिल चुका है, तो TN इक्वल्स टू A प्लस N माइनस 1 इंटू डी। T12 वी हैव टू फाइंड A, हेयर A इज 1000, हमने पहले ही फाइंड किया है। N मीन्स नंबर ऑफ इंस्टॉलमेंट इज 12 माइनस 1, अगेन मल्टीप्लाइंग बाई नेगेटिव 40 इन द ब्रैकेट। फिर इसको सॉल्व करोगे तो यू विल गेट T12 इक्वल्स टू 560। तो फर्स्ट आंसर इज फर्स्ट इंस्टॉलमेंट रुपीज़ 1000 एंड द लास्ट इंस्टॉलमेंट इज रुपीज़ 560। इन दिस वे यू विल सॉल्व दिस एग्जांपल। नाउ लेट्स मूव टू क्वेश्चन नंबर 4। क्या है क्वेश्चन नंबर 4? देयर इज एन ऑडिटोरियम, ऑडिटोरियम जहाँ पे प्लेज वगैरह या मूवीज वगैरह होती हैं, ऑडिटोरियम विथ 27 रोज ऑफ सीट्स। तो जो 27 रोज ऑफ सीट्स हैं, देयर आर 20 सीट्स इन द फर्स्ट रो।
पहली पहली जो सामने वाली जो रो है उसमें कितने सीट्स हैं, 20 सीट्स, देन 22 सीट्स, कितनी सीट बढ़ी, दो सीट्स बढ़ी। इन द सेकेंड रो 24 सीट्स, इन द थर्ड रो, थर्ड रो में कितनी सीट्स हैं, 24। तो पहले 20 थी, फिर 22, फिर 24, मीन्स ये सीक्वेंस है। और सबसे पहले हमें क्या प्रूव करना है कि ये एपी है। तो 20, 22, 24, यू विल राइट डी इक्वल्स टू 22 माइनस 20 इक्वल्स टू 24 माइनस 22 इक्वल्स टू 2। तो जो कॉमन डिफरेंस है वो दो 2 है, एंड देयरफॉर इट इज़ एन एपी। अब इसके बाद में सीक्वेंस कैसे होगा, 20, 22, 24 एंड सो ऑन। तो यहाँ पे अब हमें क्या क्या मालूम है वो हम देख लेते हैं, और फाइंड क्या करना है, फाइंड द नंबर ऑफ सीट्स इन द 15th रो। 15th जो रो है, फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ, 15th रो में कितनी सीट्स हैं वो फाइंड करना है, एंड हाउ मेनी टोटल सीट्स आर देयर इन द ऑडिटोरियम। तो यहाँ पे हमें मालूम क्या क्या है, 20, 24, दिस इज एन एपी। तो फर्स्ट टर्म क्या होगा, ए इज द फर्स्ट टर्म एंड दैट इज 20, और कॉमन डिफरेंस भी हमें मालूम है, डी, व्हाट इज डी, डी इज 2। और क्या मालूम है, और हमें मालूम है कि वहाँ पे 27 रोज हैं। तो 27 रोज को क्या बोलेंगे, ये फर्स्ट रो है तो फर्स्ट टर्म T1, ये सेकेंड रो में 22 सीट्स T2, T3, और टोटल 27 रोज हैं, मींस देयर आर 27 टर्म्स, 27 रोज मींस 27 टर्म्स। तो 27 टर्म्स को हम क्या बोलेंगे, n इक्वल्स टू 27। अब ये तीनों वेरिएबल्स मालूम हो गए तो हम फोर्थ वेरिएबल फाइंड कर सकते हैं। तो हमें फाइंड करना है सीट्स इन द 15th रो, मतलब 15th टर्म की वैल्यू, मींस हमें फाइंड करना है T15। क्या फाइंड करना है, T15 हम कैसे फाइंड करेंगे, TN फार्मूला से, TN इक्वल्स टू T15 इक्वल्स टू A प्लस N माइनस 1 इंटू D। तो पहले आप T15 फाइंड करोगे, और क्या फाइंड करना है, टोटल सीट्स इन द ऑडिटोरियम, मतलब टोटल सीट्स इन फर्स्ट रो प्लस सेकेंड रो, फर्स्ट रो प्लस सेकेंड रो प्लस थर्ड रो, या फर्स्ट टर्म प्लस सेकेंड टर्म प्लस थर्ड टर्म, तो सम ऑफ ऑल टर्म्स, सम ऑफ ऑल टर्म्स। तो उसके लिए हमें फार्मूला कौन सा अप्लाई करना पड़ेगा, SN, और वहाँ पे SN मींस सम ऑफ 27 टर्म्स, सम ऑफ 27 टर्म्स। तो वहाँ पे N की वैल्यू क्या होगी, 27 होगी, राइट। यहाँ पे जब हम फाइंड कर रहे हैं T15, तो आप यहाँ पे N की वैल्यू लोगे, यहाँ पे N की वैल्यू होगी 15। जब आप ये फार्मूला अप्लाई कर रहे हो तो आपको N की वैल्यू 15 लेनी है, और जब आप सम ऑफ 27 टर्म्स फाइंड कर रहे हो तो आपको N की वैल्यू लेनी है 27। इन दिस वे यू हैव टू सॉल्व दिस एग्जांपल। स्टार्ट करते हैं। लेट द टेम्परेचर्स इन कारगिल फ्रॉम मंडे टू सैटरडे वर A प्लस डी, ए प्लस 2D, ए प्लस 3D, ए प्लस 4D एंड ए प्लस 5D। तो ये मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे है। फ्रॉम द फर्स्ट कंडीशन, अब फर्स्ट कंडीशन में क्या बोला गया है कि मंडे और सैटरडे के टेम्परेचर्स का सम ट्यूसडे और सैटरडे के टेम्परेचर से सम से 5 डिग्री सेल्सियस ज़्यादा है, मंडे प्लस सैटरडे का ज़्यादा है। तो हम वही लिखेंगे कि ए प्लस, ए मीन्स मंडे प्लस सैटरडे, ए प्लस 5D, A plus 5D माइनस जो ट्यूसडे और सैटरडे का टेम्परेचर है, A plus D plus A plus 5D। तो इनमें डिफरेंस 5 डिग्री सेल्सियस का है, तो ज़्यादा वाला सम माइनस कम वाला सम इक्वल्स टू 5 डिग्री सेल्सियस, देयरफॉर 2A plus 5D माइनस इन द ब्रैकेट A plus A 2A plus 6D इक्वल्स टू 5, देयरफॉर 2A plus 5D माइनस 2A माइनस 6D इक्वल्स टू 5, साइंस चेंज हो जाएगी, 2A नेगेटिव 2A कैंसिल आउट, 5D माइनस 6D इज नेगेटिव D इक्वल्स टू 5 डिग्री सेल्सियस, मल्टीप्लाइंग बोथ साइड्स बाय नेगेटिव 1, देयरफॉर D इक्वल्स टू नेगेटिव 5। तो जो D मिला हमें, कांस्टेंट कॉमन डिफरेंस मिला, दैट इज नेगेटिव 5, D की वैल्यू मिल गई। अब हमें दूसरी कंडीशन क्या मालूम है, हमें सेकंड कंडीशन मालूम है कि द टेम्परेचर ऑन वेडनेसडे
टेम्परेचर ऑन वेडनेसडे इज़ नेगेटिव 30 डिग्री सेल्सियस, तो हम इसको इक्वेट करेंगे किससे, नेगेटिव 30 से, तो इसलिए हम लिखते हैं फ्रॉम द सेकेंड कंडीशन, फ्रॉम द सेकेंड कंडीशन टेम्परेचर ऑन वेडनेसडे, टेम्परेचर ऑन वेडनेसडे इज नेगेटिव 30 डिग्री सेल्सियस, तो विल राइट देयर फोर ए प्लस टू डी, जो वेडनेसडे का टेम्परेचर है ए प्लस टू डी इक्वल्स टू नेगेटिव 30, देयर फोर हम डी की वैल्यू मालूम है नेगेटिव 5, तो ए प्लस टू मल्टीप्लाइड बाई नेगेटिव 5 इक्वल्स टू नेगेटिव 30, देयर फोर ए द प्रोडक्ट इज नेगेटिव 10, ए माइनस 10 इक्वल्स टू नेगेटिव 30 एंड देयर फोर ए इक्वल्स टू नेगेटिव 30 प्लस 10, ट्रांसपोज किया नेगेटिव 10 को राइट साइड में, देयर फोर ए इक्वल्स टू नेगेटिव 20। तो इसके बाद में हम क्या लिखेंगे, इसको पॉइंट नंबर 2 दे देते हैं। अब हम लिखेंगे फ्रॉम 1 एंड 2, अब हम सभी डेज का टेम्परेचर लिख सकते हैं, फ्रॉम 1, 2 मंडेज टेम्परेचर, तो मंडे मीन्स ए दैट इज वी नो ए इज व्हाट इज ए नेगेटिव 20। सिमिलरली ट्यूजडेज टेम्परेचर इट विल बी ए प्लस डी, ए इज नेगेटिव 20, डी इज नेगेटिव 5, सो इट विल बी नेगेटिव 25 डिग्री सेल्सियस, दिस इज नेगेटिव 20 डिग्री सेल्सियस। वेडनेसडे वी ऑलरेडी नो, नहीं लिखा तो भी चलेगा, वेडनेसडे टेम्परेचर इक्वल्स टू नेगेटिव 30 डिग्री सेल्सियस। एंड इस प्रकार हम थर्सडे फ्राइडे सैटरडे सभी डेज का टेम्परेचर लिखेंगे। ओके okay?